लिए होते तो आज मेरे पास $1 लाख, एक लैम्बोर्गिनी और एक प्राइवेट जेट होता। लेकिन $5 लाख, उससे तो सब कवर हो जाएगा। मैं अपने घर लौटने ही वाला था। अगर मैं इसे बेचूं तो ये जेट मुझे $25 लाख दिलवा सकता है। लेकिन अगर मेरे पास वो $5 लाख हो तो मैं इस जेट को कुछ और महीनों तक अपने पास रख पाऊंगा और फिर जहाँ चाहे वहाँ घूम पाऊंगा। शायद पूरी दुनिया की सैर कर लूं। इटली, क्रोएशिया, 100 दिन पूरे करो, जेट लो और घर जाओ, और मायामी, या फिर और 100 दिन रुको, वो एक्स्ट्रा $5 लाख जीतो, जो कि बहुत ज्यादा है। पर क्या वो मुझे चाहिए? मेरी जिंदगी बदल सकती है। मेक्सिको सिटी, ब्यूनोस आयरिस, सैंटियागो, जापान, और 100 दिन पूरे $5 लाख के लिए। क्या तुम और 100 दिन परिवार से अलग रह पाओगे? इस प्लेन पर और 100 दिन $5 लाख के लिए। तो आज है डे 100 की सुबह। मैंने अब तक कोई फैसला नहीं लिया। आज डे 100 है। कैसा लग रहा है? मैं जीत गया। वैसे टेक्निक